क्रिकेट के ये जो शॉट्स है, जैसे स्ट्रेट डाइव हो गया, कवर ड्राइव हो गया, हेलीकॉप्टर शॉट हो गया, कट शॉट हो गया, इन्हें संस्कृत लैंग्वेज में पता है क्या बोलते हैं? जैसे कवर ड्राइव को बोलते हैं आवरणः प्रहारः, स्ट्रेट ड्राइव को बोलते हैं सरल प्रहारः, हेलीकॉप्टर को बोलते हैं वायुनौका चक्र प्रहारः, कट शॉट को बोलते हैं कृत प्रहारः, डिफेंस को बोलते हैं परिरोधनम। सोचो, संस्कृत में भी कमेंट्री होने लगे तो। ये विराट कोहली का एक उत्कृष्ट आवरण प्रहार, धोनी का एक अच्छा वायुनौका चक्र प्रहार। माही मार रहा है। 1 मिनट, हिंदी बोल दिया क्या मैंने?